ये रिजवान जी हैं, इनको झुकने में बहुत समस्या आती है और पेन करता है, तो आज इनको हम शॉर्ट देते हैं और शॉर्ट थेरेपी देंगे, ठीक है ना। फिर देखते हैं कितना इनको दर्द रहता है। अच्छा, बस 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 बस, लेटो, लेट जाओ। ये भी दर्द आता है ना? हम्म। देखो जरा कैसा महसूस हो रहा है यहाँ पे। देखो कैसा महसूस हो रहा है, कम हो रहा है? कैसा लग रहा है अब? हल्का फ्री लग रहा है? कैसा लग रहा है? बिल्कुल हल्का लग रहा है। देखो झुक के कितना झुक सकते हो, देखो पैर थोड़ा मोड़ के झुक जाओ, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, कितना आ रहा है? पेन आ रहा है क्या अब कितना ज्यादा लग रहा है? कम आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं लग रहा है?